नमस्कार दोस्तों, राहुल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भर्ती 2022 की टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि बीएसएफ एचसीएम में यानी कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में किस प्रकार से टाइपिंग कराई जाती है, कौन कौन से उसमें फॉन्ट यूज होते हैं और किस प्रकार से उसमें होती है टाइपिंग टेस्ट, सारा कुछ हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, मैंने एक एक पॉइंट को आप बोर्ड पे नोट किया हुआ है और सारा कुछ एक एक पॉइंट हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आपका डाउट सारा क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहिएगा। और आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब बेल आइकन के साथ जरूर करिएगा। आइए हम बात करते हैं किस प्रकार से बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में टाइपिंग टेस्ट होती है। तो आपको बता देंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे एचसीएम के बारे में। इसमें जो फॉर्म में टोटल पोस्ट पदों की संख्या आई हुई थी, उसमें 323 पदों पे ये भर्ती निकली हुई थी, जिसमें 323 पदों पे भर्ती होने वाली है। आपको बता दें कि इसमें जो टाइपिंग टेस्ट का जो क्राइटेरिया है, उसमें इंग्लिश और हिंदी दो प्रकार से टाइपिंग कराई जाएगी। तो इंग्लिश की अगर बात करें तो इंग्लिश में जो होता है 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको टाइपिंग करना होता है, यानी कि 1 मिनट में आपको 35 वर्ड टाइप करने होते हैं। आप देख रहे होंगे नीचे वाले इसमें आप कितने समय तक टाइपिंग कराई जाती है। 5 नंबर पे मैंने ये भी मेंशन किया हुआ है, तो मैं सारा कुछ बताऊंगा। तो इंग्लिश में अगर आप चूज किए हैं तो आपको 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको वहाँ पे टाइप करना है। अगर वहीं पे आप अगर हिंदी चूज किए हैं, हिंदी ऑप्शन चूज किए हैं, तो आपको 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइप करना है, यानी कि 30 वर्ड 1 मिनट में आपको टाइप करना होता है। और कितने समय तक टाइपिंग कराई जाती है, मैं इस 5वें नंबर पे करूँगा, इसका डिस्क्रिप्शन दूंगा आपको। तो सबसे पहले आपको बता दें कि टाइपिंग कैसे होती है। आपको बता दें कि सबसे पहले पॉइंट पे बात करेंगे टाइपिंग कैसे होती है। देखिए, टाइपिंग होती है आपकी इंग्लिश और हिंदी दो फॉन्ट, यानी तो इंग्लिश का जो होता है वो इंग्लिश का तो कोई फॉन्ट नहीं होता है, लेकिन हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी में आपका एक कृतिदेव 10 इस पर भी होता है और एक मंगल फॉन्ट आता है, उस पर भी टाइपिंग कराई जाती है। दूसरे पॉइंट पे अगर बात करें कि टाइपिंग टेस्ट करते समय कौन कौन सा ध्यान रखें, देखिए सबसे मेन पॉइंट आपको बता रहे हैं कि टाइपिंग बहुत स्टूडेंट करते हैं, लेकिन बहुत कम रेशियो निकलता है पास होने वाले स्टूडेंट की संख्या में। तो बहुत पास होने वालों की संख्या बहुत ही कम होती है। इसका ध्यान अगर आप नहीं रखते हैं तो आप भी अगर कहीं ना कहीं डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। तो आपको छोटी छोटी बातों पे ध्यान रखना होगा कि किस प्रकार से हम वहाँ पे अपना टेस्ट दें। तो आपको बता दें कि जैसे कीबोर्ड होता है, जिस प्रकार से कीबोर्ड होता है, तो कीबोर्ड को आप यूज करेंगे तो उस टाइम सारी बटन को आपको ध्यान से देखना होता है कि आपका जो कीबोर्ड की बटन है वो स्पेस काम कर रहा है नहीं कर रहा है, कौन सा की काम कर रहा है नहीं। सबसे पहले टेस्ट देने से पहले आप उसको चेक कर लें कि किस प्रकार से आप टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं, तो आपका जो कीबोर्ड है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। दूसरी बात, आप जिस भी बटन को प्रेस करें उसमें देख लें कि उसकी जो बटन है वो कहीं ख़राब तो नहीं है। कम से कम ये चीज़ आप टाइपिंग टेस्ट देने से पहले उस कीबोर्ड और सिस्टम को जांच परख लें, तब आप टाइपिंग टेस्ट देना स्टार्ट करें। अगर आप उसमें गड़बड़ी पाएँ तो तुरंत वहाँ पे जो विभाग के लोग होते हैं उनसे आप बात करके और अपना कीबोर्ड या सिस्टम चेंज करवा सकते हैं। दूसरी बार बात करेंगे बैक स्पेस यूज होता है या नहीं होता है। देखिए, सारा पैरामिलिट्री फोर्स या एसएससी सीजीएल जो भी है या पैरामिलिट्री में जितने भी फोर्सेस आते हैं सबका टाइपिंग टेस्ट होता है, लेकिन सबका अलग अलग होता है। मैंने बहुत सारी वीडियो टाइपिंग से रिलेटेड बनाया भी है। तो बीएसएफ किस प्रकार से टाइपिंग कराता है, उसमें आपको बैक स्पेस यूज कराता है कि नहीं कराता है। देखिए, बैक स्पेस का यूज इसमें नहीं होता है। जो बीएसएफ टाइपिंग टेस्ट कराता है उसमें बैक स्पेस यूज नहीं होता है, सीधा सीधा बात। इसके बाद हम बात करेंगे कितनी गलती उसमें माफ़ की जाती है। देखिए, सबका अलग अलग रूल होता है। सारी जैसे सीआईएसएफ है, आईटीबीपी है, सीआरपीएफ है, सबका अलग अलग जो है रूल होता है टाइपिंग का। लेकिन जो बीएसएफ का है उसमें कितनी गलती आपकी माफ़ होती है। देखिए, आप 350 वर्ड आपको टाइप करने होते हैं। जो आपको पेपर मिलेगा उसमें 700 या 800 वर्ड टाइप किए रहते हैं।
उसी हिसाब से आपको 350 वर्ड आपको टाइप करने होते हैं। देखिए 5वें नंबर पे दिया हुआ है कि टाइपिंग कितने समय तक होती है, तो आपको बता दें कि 10 मिनट का आपको समय मिलता है उसमें। जी हाँ, आपको 10 मिनट का समय मिलेगा और 10 मिनट में आपको 350 वर्ड टाइप करने हैं। वो जो हिंदी का 300, ये इंग्लिश का 350 और हिंदी का आपका 300। आप किसी एक में टाइप दे सकते हैं, या तो आप इंग्लिश में दीजिए या तो आप हिंदी में दीजिए। तो 10 मिनट तक आपको टाइपिंग निश्चित रूप से करना है। इसके बाद आप बात करेंगे कितनी गलती माफ होती है, तो आपको बता दें कि जो बीएसएफ टाइपिंग कराता है उसमें आपको 10% की छूट मिलती है। यानी कि अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग दे रहे हैं तो इंग्लिश में अगर 350 का अगर आप 10% निकालेंगे तो आपकी गलती निकल जाएगी, यानी कि 35 गलती आपकी माफ हो सकती है। यानी कि 350 वर्ड में आप 10% भी गलत करते हैं तो आपको छूट दी जाती है। और आपको बता दें कि और जितनी भी फोर्सेस हैं सारे में 5% की गलती माफ होती है। लेकिन ये आपके लिए एक बहुत ही बड़ी चीज़ है कि आपको इसमें जो बीएसएफ एचसीएम विभाग जो भर्ती कराता है उसमें टाइपिंग में 5% की जगह 10% की छूट देता है। तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद चीज़ है। तो 350 वर्ड में आप अगर 35 गलती करते हैं तो आप पास माने जाएंगे, यानी आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड कर जाएंगे। अगर वहीं हिंदी की बात करें तो हिंदी का भी अगर 10% आप निकालिएगा, 10% आप निकालेंगे तो इसका निकल जाएगा 30। यानी कि अगर हिंदी में आप टाइपिंग दे रहे हैं तो हिंदी में अगर आप 30 गलती भी करते हैं तो आपका चल जाएगा, आपका जो है क्वालिफाइड माना जाएगा। इसके बाद अगर बात करें कि एक्यूरेसी कितने परसेंट होनी चाहिए, तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप 10% गलती कर रहे हैं तो 10% तो 90% आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए। आपकी एक्यूरेसी जो है 90% लग, और सारी पैरामिलिट्री जितनी कराती है उसमें 95 प्लस मांगता है एक्यूरेसी। लेकिन इसमें जो बीएसएफ एचसीएम की भर्ती है इसमें आपको 10% छूट दी जाती है टाइपिंग में। 10% के बाद आपका 90% एक्यूरेसी होना चाहिए। इसके बाद अगर आप गलती करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। इसके बाद आपको बता दें कि एक बैच में कितने स्टूडेंट होते हैं। आपको बता दें कि एक बैच में कितने स्टूडेंट को टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है, बैठाया जाता है। उस दिन तो मान के चलिए कि जिस दिन टाइपिंग टेस्ट का डेट होता है उस दिन लगभग 300 400 या 500 तक कैंडिडेट बुलाए जाते हैं। लेकिन एक बैच कितने स्टूडेंट का बनता है, देखिए हर सेंटर पे अलग अलग सिस्टम होता है। अगर उनके पास जितना सिस्टम है उसके हिसाब से वो लोग बैच बनाते हैं। अब ये नहीं है, कहीं कहीं मैंने 3 से 4 बार टाइपिंग टेस्ट भी क्लियर किया है और उसमें मैंने देखा है कि कहीं कहीं 30 का बैच भी बनता है, कहीं कहीं 20 का भी बैच बनता है। तो जिस प्रकार से उनके पास सिस्टम होते हैं, लैपटॉप या कंप्यूटर होते हैं, उस हिसाब से वो लोग बैच बनाते हैं। 30 का भी बन सकता है, 20 का भी बन सकता है, 40 का भी बैच बन सकता है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका 20 का ही बनेगा, 30 का ही बनेगा। तो जितने उनके पास सिस्टम है उसके हिसाब से वो लोग बैच बनाते हैं, 30 40 20 25 जो भी है। इसके बाद आपको बता दें कितने स्टूडेंट पास होते हैं। देखिए एक एवरेज आपको बताएंगे, अगर आप ये टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं तो एक एवरेज आपको बता दें कि लगभग जब मैंने दिया था उस समय 330 से 40 स्टूडेंट का बैच बना था। लगभग 35-36 के आसपास स्टूडेंट उसमें एक बैच में बैठे थे, जिसमें आपको बता दें कि एक बैच में 2 या 3 कैंडिडेट ही टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड कर पाते हैं। तो आपको बता दें कि उसमें 5% की जो है छूट मिलती थी। लेकिन इस भर्ती में यानी कि बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में 10% की छूट दी जा रही है। इसलिए हो सकता है कि इसमें एवरेज बढ़ जाए, 4 या 5 हो जाए। तो जिस प्रकार से वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट कराई जाएगी उस प्रकार से वहाँ पे स्टूडेंट पास होंगे। यानी कि 10% छूट में 2 या 3 इंक्रीजिंग मान के चलिए, तो 4 या 5 स्टूडेंट मान के चलिए कि इसमें क्वालिफाइड हो सकते हैं। तो इतने स्टूडेंट का आपका बता दिया हमने कि 30 या 40 का बैच बनेगा, उसमें से 4 या 5 ही पास होते हैं। तो अगर प्रैक्टिस करके जाएंगे, आप भी 35 प्लस मार के जाएंगे। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे करके जाते हैं, वहाँ पे हेजिटेशन होता है, घबराहट होती है, इसके कारण वो लोग टाइपिंग टेस्ट में छट जाते हैं। तो आपको कम से कम 2 मिनट, यानी कि जब आप टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करें
टाइपिंग टेस्ट देना, तो कम से कम 2 मिनट तक आप अपने आप को कंसंट्रेट करिए और 2 मिनट के बाद आप अगर आप प्रैक्टिस किए हैं तो आपका स्पीड इंक्रीज ऑटोमेटिक हो जाएगा, अगर आप प्रैक्टिस करके गए हैं तो यही डाउट आपका क्लियर करने वाले थे। अगर और भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम उसका क्लियर जरूर करें, उसको क्लियर जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।